हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप सभी अच्छे होंगे। ठंडियाँ अच्छी खासी पड़ रही हैं, तो इन सर्दियों में सर्दी खांसी जुकाम होना आम बात होती है। इसी से रिलेटेड नुस्खा मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। ये नुस्खा मेरा आजमाया हुआ है। इसे सुबह दोपहर शाम एक एक चम्मच लेना होता है और बच्चों को आधा आधा चम्मच। यकीन मानिए ये नुस्खा बहुत ही कारगर है। मैं मेरी बेटी को हल्की ही सर्दी जुकाम होती है या वो खांसती है तो इसको देना मैं शुरू कर देती हूँ। इससे एक ही दिन में आपको फ़र्क दिखेगा। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ तड़का पैन लिया हुआ है, इसमें आसानी से बन जाती है। आप भी इसे अगर हो अपने घर में तो इसे ही यूज कीजिए, क्योंकि कटोरी जो है वो जल जाती है। इसमें मैंने पहले से ही 3 चम्मच फुल भर के घी डाला हुआ है। और अब हम इसमें अदरक ये है मैंने ग्राइंड करके पीसकर मिक्सर में रखा हुआ है, इसे हम डाल देंगे। ये अदरक जो है ये एक 20 से 40 ग्राम के लगभग अदरक होगा, इसे मैंने पीस लिया हुआ है ताकि मुंह में गांठें न पड़े। मेरी बेटी को ये गांठें बिल्कुल पसंद नहीं है, वो मुंह बनाती है, तो इसलिए मैंने ग्राइंड कर लिया हुआ है। अदरक डालते ही इसमें हमने अपने सारे सामग्री डाल देने हैं। ये आधा चम्मच अजवाइन है, इसके बाद 1 चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे। हल्दी का पाउडर बहुत ही कारगर होता है सर्दी जुकाम में, उसे बहुत मदद मिलती है उससे सर्दी खांसी में निजात पाने में। और ये हमारे सारे घर के ही नुस्खे हैं, पहले दादी नानी के बताए हुए, जो मैं आजमाती हूँ, यूज़ करती हूँ और ये बहुत ही कारगर है। इसे हम घी पैन में छोड़ने तक पकाएंगे। ये देखिए, ये जो तड़का पैन है इसमें घी छोड़ दिया है। अब हम इसमें अपने गुड़ को ऐड करेंगे। गुड़ की रेशियो हम जितना ग्राइंड करके अदरक निकलता है उसका जस्ट डबल लेंगे। गुड़ कम या ज़्यादा कम रखने से कोई वो नहीं होता कि काम नहीं करेगा, मीठा हो जाएगा। गुड़ भी एक ऐसा इंग्रेडिएंट है हमारे किचन में जो कि फ़ायदा ही करता है। गुड़ हमारे कफ को काटता है, तो उसे हम जस्ट डबल डालेंगे। यहाँ हमने गैस को ऑफ कर दिया है ताकि नीचे चिपके नहीं, उसको बराबर से मिला लेने के लिए। ये देखिए, इसको चलाते हुए हमें पका लेना है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक उसमें आपको लगे कि ये खदकना बंद हो गया है और ये अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। बस हमारा तैयार है। इसको हम गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाएंगे डालने के बाद, क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो ये हार्ड हो जाता है, चुई जैसा हो जाएगा, फिर ये आपके ये दांत में चिपकेगा। और ये देखिए, ये तुलसी ड्रॉप है। मेरे पास तुलसी के पत्ते नहीं थे, इसलिए मैंने उसका अल्टरनेट उपाय है ये तुलसी ड्रॉप। ये आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। गैस को ऑफ करने के बाद हम इसमें 10 से 12 ड्रॉप तुलसी के ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारा अच्छे से ये मिक्स हो गया है और बनकर तैयार है इन सर्दियों में खाने के लिए। आपके बिल्कुल रामबाण दवा, और ये बिल्कुल एक ही दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। आप देख सकेंगे जब आप इसे यूज़ करेंगे, जब आप इसे बनाएंगे अपने घर में, अपने बच्चे को या बड़े को, किसी भी व्यक्ति के लिए आप इसे बनाइए। बिल्कुल बहुत ही कारगर है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।